हेलो रेखा जी। आज मैं खास आपके लिए बड़े प्यार से शायरी बनाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको शायरी पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वो जो हमारे लिए कुछ खास होते हैं कि रेखा जी, वो जो हमारे लिए कुछ खास होते हैं, जिनके लिए दिल में एहसास होते हैं, चाहे वक्त कितना भी दूर कर दे उन्हें, कि चाहे वक्त कितना भी दूर कर दे उन्हें, दूर रह के भी वो दिल के पास होते हैं, दूर रह के भी वो दिल के पास होते हैं रेखा जी।